हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू असरदार आयुर्वेद। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि भाई कौन कौन से ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जो कि आपके बलगम को बढ़ाते हैं। अगर आपको कफ एंड कोल्ड हो रहा है और आपको बलगम आता है तो आपको इन चीजों से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। इन खाने पीने की चीजों को तो बिल्कुल भी कंज्यूम नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपका बलगम बहुत ज्यादा बढ़ेगा और ठीक नहीं हो पाएगा। तो समझते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छा लगे तो लाइक भी कीजिएगा। दोस्तों, यहाँ पे अगर बात की जाए दोस्तों डेयरी प्रोडक्ट्स की, तो देखो दूध, दही, चीज, पनीर ये नॉर्मल लोग खाते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है सर्दी हो गई है और आपको बलगम बहुत ज्यादा आ रहा है तो डेयरी प्रोडक्ट से आप दूर रहो। कई रिसर्च ने ये साबित किया दोस्तों कि इनके कंजप्शन से आपके शरीर में बलगम का प्रोडक्शन फास्ट हो जाता है। अब ये बलगम होता क्या है, ये दोस्तों बलगम भी आपको समझना बहुत जरूरी है। बलगम आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, फेफड़े हैं, वहां से प्रोड्यूस होने वाला एक ऐसा म्यूकस है दोस्तों जो कि आपके लिए जरूरी भी है। थोड़ा बहुत बलगम तो आपके शरीर में हमेशा ही रहता है। वो इसलिए रहता है म्यूकस के फॉर्म में, ताकि आपके शरीर में किसी भी तरह का इन्फेक्शन, किसी भी तरह की एलर्जी या डस्ट के पार्टिकल्स इस शरीर में डायरेक्टली ना जा पाए, आपके फेफड़ों तक ना जा पाए, वो वहीं चिपक के रह जाते हैं। तो जरूरी भी है। लेकिन जब कफ एंड कोल्ड ज्यादा होता है तो वो ज्यादा ही बनता है, फिर वो बाहर भी आता है, ठीक है ना। तो डेयरी प्रोडक्ट से आप दूर रहो। और दूसरा है दोस्तों मीठे प्रोडक्ट्स जो कि शुगर से बनते हैं। शक्कर से बनी हुई चीजें आपको कम कंज्यूम करना चाहिए। अगर आपको ऐसा लगता है भाई कि बहुत ज्यादा बलगम आ रहा है, इनसे क्या होता है दोस्तों, आपके बलगम में दोस्तों जो है दोस्तों प्रोडक्शन में वृद्धि होती है और आपके शरीर में बहुत तकलीफ होती है। तो शक्कर से बनी हुई चीजें आपको कम लेना चाहिए, मतलब कह सकते हैं मीठा आपको कम खाना है। डीप फ्राई चीज दोस्तों, बहुत से लोगों की आदत होती है भाई कि डीप फ्राई खाते हैं, चाहे वो कोई भी चीज हो उसको तलवा के खाते हैं। तो ऐसी चीजों को आपको अवॉइड करना, चाहे वो समोसा कचौड़ी क्यों ना हो। देखा जाता है दोस्तों ये जो खाद्य पदार्थ होते हैं जिनमें तेल ज्यादा होता है, ये आपके शरीर के लिए सही नहीं होते हैं जब आपको बलगम आ रहा हो। इनके अंदर कुछ ट्रांसफैट होते हैं जो कि बलगम के प्रोडक्शन को बढ़ा देते हैं। तो ध्यान से दोस्तों तली हुई डीप फ्राई चीजें नहीं खाना है, चाहे वो कोई भी चीज हो। यहाँ पे दोस्तों पैकेज फूड की बात की जाए, देखो फास्ट लाइफ है आजकल, हर व्यक्ति फास्ट लाइफ जी रहा है। वो आप कहीं से भी कुछ भी उठा खा लेते हैं, पैकेजिंग का भी भले ही से हो। इनके अंदर कुछ ऐसे प्रिजर्वेटिव्स होते हैं दोस्तों जो कि आपको एलर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो प्लीज पैकेज फूड आपको नहीं लेना है किसी भी तरह का, अगर आपको बलगम की समस्या है तो। दोस्तों यहाँ पे अल्कोहल की बात की जाए, शराब के लिए दोस्तों कई लोग कहते हैं कि भाई शराब पीने से आपकी खांसी ठीक हो जाती है। ऐसा नहीं है दोस्तों, कई लोगों में ऐसा हो सकता है कि कोइंसिडेंटली उनकी ठीक हो गई हो, तो वो उसको रूमर बना दिया और वो बहुत ज्यादा फैल गया है। तो आपको शराब का सेवन नहीं करना है, क्योंकि अल्कोहल के बाद आपके शरीर में डिहाइड्रेशन होता है और डिहाइड्रेशन होगा तो क्या होगा, पानी कम होगा और आपका बलगम गाढ़ा होगा और आपको सोने में भी तकलीफ होगी, क्योंकि बलगम नाक में आके फंस जाएगा, स्टिफनेस होगी। तो पानी कम रखें, पानी को कम ना रखें, और पानी ज्यादा होगा तो बलगम भी पतला होगा और वो निकल जाएगा बॉडी से बाहर, प्रोडक्शन भी नहीं होगा। कैफीन के बारे में भी कहते हैं दोस्तों, कैफीन हालांकि सर्दी को, सरदर्द को ठीक कर सकता है और एलर्जी को ठीक कर सकता है, कुछ हद तक सर्दी जुकाम में काम करता है। लेकिन आपको बलगम आ रहा है तो आपको कैफीन नहीं लेना है, इससे भी आपके शरीर में डिहाइड्रेशन बनता है और आपको बलगम ज्यादा आता है और गाढ़ा बलगम आता है। तो ये सब कुछ चीज दोस्तों, इनको आपको ध्यान रखना है, इनको नहीं लेना है। बात करेंगे क्या किया जाए। देखो यहाँ पे बहुत से घरेलू नुस्खे होते हैं, जैसे कि आप तुलसी, लौंग, काली मिर्च, पीपल, इन सबको मिक्स करके अगर आप उबाल के काढ़ा बना के पीते हैं तो आपके बलगम की समस्या जो है दोस्तों बहुत जल्द ठीक हो जाती है। अदरक, नींबू, काला नमक ये सब डाल के आप पीते हैं तो आपको बलगम ठीक होने में बहुत जल्दी हेल्प मिलती है। तो ये सब आप कर सकते हैं। और स्टीम बाथ या स्टीम इनहेलेशन भी ले सकते हैं। कपड़े को डाल के आपको विक्स के कैप्सूल फोड़ के इनहेल करना है, तब भी आपका बलगम पतला हो जाएगा और निकल जाएगा। तो ये कुछ चीजें दोस्तों जो कि आपके लिए बहुत जरूरी है। सर्दियों के टाइम पे बलगम अगर आपको आता है तो इन चीजों को करो। और इस तरह के टिप्स के लिए दोस्तों फॉलो करें, सब्सक्राइब करें असरदार आयुर्वेद। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में दोस्तों, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।